वृद्ध को पिटिला ऑटो रिक्शा घटना घटी टांगी ब्लॉक टांगी तहसिल कार्यालय सम्मुखें वृद्ध जनक साइकेल जोके टांगी जाउथिबा बेले ऑटो रिक्शाटी वृद्ध जनक पछपटु धक्का देइथिला जहाँफल वृद्ध जनक गुरुतर होते ऑटो चालक घटनास्थल फेरार हो जाता बेले सेठार जड़े युवक जहाँ नाम दिलदार खां से ऑटो को पछरु गोड़े ऑटो को अटकाई युवक जनक वृद्ध को उद्धार कर टांगी गोष्ठी स्वास्थ्य केन्द्र में भर्ती कराई वृद्ध जनक होती टांगी ब्लॉक बड़ ब्राह्मणडीह ग्रामर नित्यानंद मुर्दुली जमापड़ी बालुंग मोबाइल टीवी।